खांसी क्या है? आयुर्वेद के अनुसार खांसी वात पित्त कफ के असंतुलन के कारण होती है। अस्वस्थ भोजन एवं जीवन शैली के कारण शरीर में वात एवं कफ दोष होने लगते हैं। इससे खांसी होने लगती है। खांसी मुख्यतः कफ दोष के कारण होती है। खांसी के प्रकार। खांसी मुख्यतः दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी, बलगम खांसी। खांसी के कारण। खांसी की बीमारी होने के निम्न कारण हो सकते हैं: वायरल संक्रमण के कारण, सर्दी या फ्लू के कारण, प्रदूषण और धूल मिट्टी से युक्त वातावरण के कारण, अधिक धूम्रपान करने के कारण, टीबी या दमा रोग होने के कारण। सूखी खांसी के कारण। सूखी खांसी इन कारणों से होती है: नाक और गले में किसी बाहरी पदार्थ के कारण एलर्जी होने से सूखी खांसी हो सकती है। प्रदूषण युक्त वातावरण में धूल या मिट्टी के कारण सूखी खांसी हो सकती है। टीबी या दमा जैसी बीमारियों से ये हो सकती है। फेफड़ों का कैंसर होने पर सूखी खांसी हो सकती है। खांसी के लक्षण। यदि खांसी किसी संक्रमण के कारण होती है तो उसके निम्न लक्षण हो सकते हैं: नाक से पानी आना, बुखार, साइनस में दर्द होना, शरीर में दर्द और ठंड लगना, बलगम निकलना, खांसते खांसते उल्टी करने की इच्छा होना। गीली खांसी के लक्षण। सांस लेने में घरघराहट की आवाज़ आना, खांसते खांसते कफ का निकलना, सीने में जकड़न और दर्द महसूस होना, सांस लेने में कठिनाई का अनुभव होना। खांसी का घरेलू इलाज करने के उपाय। आप खांसी की बीमारी में ये उपचार आजमा सकते हैं: शहद के सेवन से सूखी खांसी का इलाज। सूखी खांसी में शहद बहुत ही लाभदायक होती है। 1 चम्मच शहद को गर्म दूध में मिलाकर पिएं, यह खांसी से आराम दिलाता है। तुलसी के प्रयोग से खांसी का उपचार। तुलसी की पत्तियों को पानी में उबालकर काढ़ा बनाकर पिएं। तुलसी की पत्तियों का रस एवं अदरक के रस के साथ मिलाकर शहद के साथ खाएं। सूखी खांसी का घरेलू इलाज अदरक से। 1 चम्मच रस को शहद के साथ चाटने से सूखी खांसी से आराम मिलता है। अदरक को पानी में अच्छी तरह उबाल ले। जब काढ़ा बनकर तैयार हो जाए तब 2 चम्मच शहद मिलाकर पीने से खांसी से आराम मिलता है। प्याज से खांसी की बीमारी का उपचार। आधा चम्मच प्याज का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार लेने से खांसी में आराम मिलता है। अनार के सेवन से सूखी खांसी का उपचार। अनार के छिलकों को छाया में रखकर सुखा लें। एक एक टुकड़ा मुंह में रखकर चूसते रहें, इससे सूखी खांसी में बहुत लाभ मिलता है। अनार के रस को गर्म करके पीने से भी खांसी जल्द ही ठीक हो जाती है। कफ वाली खांसी में सरसों का प्रयोग लाभदायक होता है। 1 चम्मच सरसों के बीजों को 1 गिलास गर्म पानी में उबाल ले। अच्छी प्रकार उबल जाने पर पानी को पिए। इसमें जमा हुआ कफ बाहर निकलने लगता है। सरसों के बीज में मौजूद सल्फर जमे हुए कफ को बाहर निकालने में मदद करता है। अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अगर आपको कोई हेल्थ से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हम उस टॉपिक पर वीडियो ज़रूर प्रोवाइड करेंगे।